हेलो भाइयों, अभी हमारे पास आए हैं एक सर आसूस का लैपटॉप है इनका और इसमें दिक्कत आ रही है कि बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है, ब्राउजिंग वगैरह स्पीड इशू आ रही है। तो लेके आए हैं, हम सर से जानना चाहेंगे क्या है इसका, उसके बाद क्या काम करेंगे हम, वीडियो इसका बना के आपको दिखाएंगे। आप कहाँ से आए हैं मैं नोएडा 77 से आया हूँ। और आपको कैसे पता चला हमारी दुकान के बारे में? मैंने जो गूगल किया नियर बाई लैपटॉप रिपेयर, तो ओके सर। आपकी शॉप आई, उसके रिव्यूज़ और अच्छे क्या थे। क्या क्या इशू है आपके लैपटॉप में? ब्राउजिंग स्पीड बहुत स्लो है, रिफ्रेश होने में बड़ा टाइम ले रहा है। ओके, और कोई इशू तो नहीं सर? मेनली और कोई इशू नहीं है। ठीक है। तो सर का लैपटॉप है, ये आसूस का लैपटॉप है, i5 8 जनरेशन लैपटॉप है, NVIDIA GeForce ग्राफिक के साथ। बहुत अच्छी लैपटॉप है ये। ब्राउजिंग का इशू है तो इसमें शायद हार्ड ड्राइव होगा, इसी कारण ऐसा हो रहा है। बाकी इसको देखते हैं क्या काम करता है इसका। इसमें SSD इंस्टॉल करते हैं, इसमें रैम लगाते हैं और इसकी ब्राउजिंग स्पीड बहुत अच्छी हो जाएगी। अभी फ़िलहाल मैं आपको इसकी स्पीड दिखाता हूँ क्या है। ये देखिए दोस्त, बहुत ही स्लो ओपन हो रहा है। देख रहे दोस्तों कितना स्लो चल रहा है ये। अब बेसिक का मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा, देखूँगा, आपको बताऊंगा कि देखना कितना फास्ट चलेगा ये। आफ्टर SSD इंस्टॉलेशन कितना फास्ट होगा ये। हाँ, ये देखिए खोल दिया हमने ये आसूस की जो लैपटॉप है उसे। और इस लैपटॉप में ये है कि इसका M.2 वाला SSD हमें भी नहीं पता था कि बैक साइड में होगा। जो लैपटॉप के ओनर है उनको पता था बैक साइड में होगा, उन्होंने बताया। इसके लिए हमें इससे पूरा बोर्ड, इसका पूरा बोर्ड ही खोलना पड़ेगा। हाँ, M.2 SSD स्लॉट है इस लैपटॉप में यहाँ पे बैक साइड में, और रैम की भी स्लॉट बैक साइड में है। उसमें M.2 SSD कंसिस्टेंट का मैं लगाऊंगा 512 GB का। और फिर उसके बाद देखना आप इसकी स्पीड। मैंने तो रिकमेंड किया कस्टमर को कि सर आप इसे रैम मत बढ़वाओ, लेकिन इनकी इच्छा है बढ़ाने की तो बढ़ा देंगे। रैम नहीं बढ़ाएंगे फिर भी इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। स्टॉप करो। और देखो आफ्टर SSD इंस्टॉलेशन ये सिस्टम कितने देर में ओपन हो रही है। सिस्टम ऑन हो गई है। वो भी फ़ोन किया था। हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख चुके हैं SSD लग चुकी है और ये इसकी स्पीड बहुत अच्छी हो गई है। मैं एक बार सर से रिव्यू, सर को मैंने चला दिया था चलाने के लिए, तो मैं सर से रिव्यू लेना चाहूँगा। सर जी बताइए कैसा लग रहा है आपको SSD इंस्टॉल होने के बाद? SSD और रैम होने के बाद काफ़ी अच्छा स्पीड हो गया है, हाँ। और अब इसमें ग्लिच नहीं है, बिल्कुल भी स्लो नहीं है। काफ़ी बढ़िया हो गया लैपटॉप, आपने सही एडवाइस किया था। ठीक है सर, थैंक यू सो मच सर। मैं दोबारा कहूँगा आप आइए हमारे यहाँ किसी और काम के लिए। अभी के लिए धन्यवाद।